दोस्तों, क्या आपको पता है कि जो हवाई जहाज के टायर होते हैं वो क्यों नहीं फटते? अगर नहीं तो आज की इस वीडियो में आपको कम्प्लीटली बताने वाला हूं। दोस्तों, हवाई जहाज के जो टायर होते हैं वो इसलिए नहीं फटते क्योंकि इनके टायर में एल्यूमिनियम और स्टील मिक्स किया जाता है। इनके टायरों में साधारण टायर के मुकाबले 6 गुना प्रेशर से गैस भरी जाती है। हवाई जहाज के टायर में साधारण गैस की जगह नाइट्रोजन गैस भरी जाती है जो हल्की और सूखी होती है, और यह गैस ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती क्योंकि यह अक्रिय गैस होती है। इसलिए हवाई जहाज के जो टायर होते हैं वो नहीं फटते। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा।